जंगल वासियों, अब सुनो पॉली का सुपर शो बुरी आवाजों की नकल करता है। क्या कोई नहीं हंसा? नारियल उठाता है। ये जादुई नारियल, बना दो मुझे सबसे अक्लमंद तोता। छींक, ग्लिटर बारिश। अब देखो पॉली का पावर। कोट पहनकर आज हम सीखेंगे पंख थ्योरी और बनाना लॉजिक। जानवर सोते हुए। अरे वाह, सब सो गए। केओस शुरू। ओ नो, मशरूम भाग रहे हैं। बंदर उड़ गया। दुखी होकर तालाब के पास। काश मुझे वैसे ही पसंद करते जैसे मैं हूँ। मेंढक फूल देता है। हमें तू ऐसा ही अच्छा लगता है पॉली। नारियल वापस इंद्रधनुषी जादू। पॉली फिर से मस्त। अब आया असली मजा। डांस करता है। आई एम बैक बेबी। जंगल वासियों, अब सुनो पॉली का सुपर शो।